दोस्तों, इस कोरोना काल में कोविड में एक कॉमन सी चीज़ 100 में से 40 लोगों को हो रही है और वो है खांसी। ये कॉमन सी चीज़ हो गई और पैनिक हो गया, आदमी बोल रहा है ऑक्सीजन कम, ऑक्सीजन कम। मैं मानता हूँ ऑक्सीजन की कमी होती है, लेकिन हर किसी को नहीं। अगर आपको इस तरीके का वूपिंग कफ है या आपको खांसी है तो मैंने इस पेपर पे लिखा है, इसमें 3 दवाइयों के नाम है, होम्योपैथी के। पर्टुसिनम 30, ड्रोसेरा 30, माइलाइटिस 30। यह 3 दवाई, पर्टुसिनम 30, ड्रोसेरा 30 एंड माइलाइटिस 30, ठीक है जी। आधा कप पानी लीजिए, 5-5 ड्रॉप दवाई तीनों में से मिक्स कर दीजिए, सुबह दोपहर और शाम लीजिए, 3 दिन लगातार दीजिए। 100 में से 80 लोगों का वूपिंग कफ, खांसी ठीक हो जाएगा। तो अब आपको खांसी से डरने की ज़रूरत नहीं है। यह मैसेज कृपया करके हर घर में पहुंचाइए। हर घर में ये 3 दवाई होनी चाहिए, पर्टुसिनम 30, ड्रोसेरा 30, माइलाइटिस 30। नमस्कार, धन्यवाद।